रामायण मैया की जय। कि अब सुख सोवत सोच नहीं, भीख मांगी भव खाई। सहज ये का कहें के भवन, कबहु की नारी खटाएं। अब शिव को कोई चिंता नहीं रही, भीख मांग कर खा लेते हैं और सुख से सोते हैं। ऐसे स्वभाव से अकेले रहने वाले घर भी भला क्या कभी स्त्रियां टिक सकती हैं। अजहु मानहु कहा हमारा, हम तुम कहूँ बरनी के विचारा। अति सुंदर सुचि सुगध सुशीला, गावहीं वेद जासु जस लीला। अब भी हमारा कहा मानो, हमने तुम्हारे लिए अच्छा वर विचारा है। वह बहुत ही सुंदर पवित्र सुखदायक और सुशील है, जिसका यश और लीला वेद गाते हैं। दूसर रहत सकल गुण राशि, श्रीपति पुर बैकुंठ निवासी। हसे बरु तुम ही मिला भवानी, सुनति बेहसी कह बचन भवानी। वह दोषों से रहित सारे दुर्गुणों की राशि, लक्ष्मी का स्वामी और बैकुंठपुरी का रहने वाला है। हम ऐसे वर को लाकर तुमसे मिला देंगे। यह सुनते ही पार्वती जी हंसकर बोली, सत्य कहाऊं गिरि भव तनु ये, हट न छूट छूट बरु देह। कन कहूँ पुनि पाखान ते होई, जा रहूं सहज न परिहर सोई। आपने यह सत्य कहा कि मेरा यह शरीर पर्वत से उत्पन्न हुआ है, इसलिए हट नहीं छूटेगा। शरीर भले ही छूट जाए, सोना भी पत्थर से ही उत्पन्न होता है, सो वह जलाए जाने पर अपने स्वभाव शुद्धत्व को नहीं छोड़ता। नारद बचन न मैं परिहर हूँ, बसऊँ भवन उजराऊँ नहीं डरूँ। गुरु के बचन प्रीति ना जेहि, सपने सुगम न सुख सिद्धि तेहि। अतः मैं नारद जी के वचनों को नहीं छोड़ूंगी, चाहे घर बसे या उजड़े, इससे मैं नहीं डरती। जिसको गुरु के वचनों में विश्वास नहीं, उसको सुख और सिद्ध स्वप्न में भी सुगम नहीं होती। कि महादेव अवगुण भवन, विष्णु सकल गुण धाम। जहि कर मनोरम जाहि सने, तेहि सन काम। माना कि महादेव जी अवगुणों के भवन हैं और विष्णु समस्त सद्गुणों के धाम है, पर जिसका मन जिसमें रम गया, उसको तो उसी से काम है। जो तुम मिलते हूँ प्रथम मुनीसा, सुनता हूँ सिख तुम्हारी धर सीसा। अब मैं जन्म शंभु हित हारा, को गुण दूषण करे विचारा। हे मुनीसो, यदि आप पहले मिलते तो मैं आपका उपदेश सिर माथे रखकर सुनती, परंतु अब तो मैं अपना जन्म शिव जी के लिए हार चुकी, फिर गुण दोषों का विचार कौन करे। जो तुम रे हट हृदय विशेषी, रह न जाए बिनु हृदय बरेशी। तो को तो कहीं आलसु नाही, वर कन्या अनेक जग माही। यदि आपके हृदय बहुत ही हठ है और विवाह की बातचीत बरेखी किए बिना आपसे रहा नहीं जाता, तो संसार में बहुत वर कन्या बहुत हैं। खिलवाड़ करने वाले को आलस तो होता नहीं, और कहीं जाकर कीजिए। कि जन्म कोटि लगी रगर हमारी, बरऊँ शंभु न तरहूँ कुंवारी। तजऊ न नारद कर उपदेशु, आप कहीं सतबार महेशु। मेरा तो करोड़ जन्मों तक यही हट रहेगा कि या तो शिव जी को बरूंगी, नहीं तो कुंवारी ही रहूंगी। स्वयं शिव जी 100 बार कहें तो भी नारद के उपदेश को न छोड़ूंगी। मैं पढ़ऊँ कहीं जगदम्बा, तुम ग्रह गबनेऊ भयऊ विलम्बा। देखी प्रेम बोले मुनि ज्ञानी, जय जय जगदम्ब के भवानी। जगत जननी पार्वती जी ने फिर कहा कि मैं आपके पैरों पड़ती हूँ, आप अपने घर जाइए, बहुत देर हो गई। शिव जी में पार्वती जी का ऐसा प्रेम देखकर ज्ञानी मुनि बोले, हे जगत जननी, हे भवानी, आपकी जय हो जय हो। तुम माया भगवान शिवे, सकल जगत पितुमा। नाय चरण सिर मुनि चले, पुनि पुनि हर सतगात। आप माया हैं और शिव जी भगवान हैं, आप दोनों समस्त जगत के माता पिता हैं। यह कहकर मुनि पार्वती जी के चरणों में सिर नवाकर चल दिए। उनके शरीर बार बार पुलकित हो रहे हैं।
कि जाय मुनहि हिमवंत पठाए, कर विनती गिर जहि गृह ल्याए। बहुर साप्त ऋषि शिव पहि जाए, कथा उमा के सकल सुनाई। मुनियों ने जाकर हिमवान को पार्वती जी के पास भेजा और वे विनती करके उनको घर ले आए। फिर सप्तऋषियों ने शिव जी को पास जाकर उनको पार्वती जी की सारी कथा सुनाई। भये मगन शिव सुनत सनेहा, हरसि साप्त ऋषि गबने गेहा। मन थिर करी तब शंभु सुजाना, लगे करन रघुनायक ध्याना। पार्वती जी का प्रेम सुनते ही शिव जी परमानंद हो गए। सप्तऋषि प्रसन्न होकर अपने घर ब्रह्मलोक को चले गए। तब सुजान शिव जी मन को स्थिर करके श्री रघुनाथ जी का ध्यान करने लगे कि तारक असुर भयउ तेहि काला, भुज प्रताप बल तेज विशाला। तेहि सब लोक लोक पति जीते, भये देव सुख संपत्ति रीते। उसी समय तारक नाम का असुर हुआ, जिसकी भुजाओं का बल प्रताप और तेज बहुत बड़ा था। उसने सब लोक और लोकपालों को जीत लिया। सब देवता सुख और संपत्ति से रहित हो गए कि अजर अमर सो जीत न जाई, हारे सुर कपि विविध लड़ाई। तब बेरंची सन जाए पुकारे, देखे विधि सब देव दुखारे। वह अजर अमर था, इसलिए किसी से जीता नहीं जाता था। देवता उसके साथ बहुत तरह की लड़ाइयाँ लड़कर हार गए। तब उन्होंने ब्रह्मा जी के पास जाकर पुकार मचाई। ब्रह्मा जी ने सब देवताओं को दुखी देखा। सब सन कहा बुझाए विधि, धनुज निधन तब होय। शंभु शोक संभूत सुते, यह जीत रन सोए। ब्रह्मा जी ने सबको समझाकर कहा कि इस दैत्य की मृत्यु तब होगी जब शिव जी के वीर पुत्र उत्पन्न हो और उसको युद्ध में वही जीतेगा। भोले श्यावर रामचंद्र की जय।